अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल ऑल इन वन हुस्न ज़ौक़। मौसम की तब्दीली के साथ ही हमारे साथ बहुत सारे मसाइल शुरू हो जाते हैं, जिसमें नज़ला, ज़ुकाम, गला ख़राब, खांसी वगैरह। तो उसके लिए मैं बहुत ही ज़बरदस्त होम रेमेडी लेके आई हूँ आपके लिए। यहाँ पे लिया है मैंने 1.5 कप पानी। मुलट्ठी का कहवा बनाएंगे हम, और इसमें ऐड करेंगे हम अदरक, तकरीबन 1 इंच का टुकड़ा है, 2 अदद लौंग, 1 टीस्पून सौंफ, 2 इलायचियाँ उन्हें मैंने कूट लिया है, और 5 अदद काली मिर्चें, और 1 स्टिक है मुलट्ठी की, उसे भी मैंने कूट के डाला है। कूट के डालेंगे तो अंदर से, क्योंकि वो सख्त होती है थोड़ी सी, तो उसे कूट के डालना है। अदरक को भी मैं काट के डाल रही हूँ, छिलकों समेत हमने इसे काट के डालना है। बहुत इफ़ेक्टिव कहवा है ये, और सर्दियों में तो आदत बना लें अपनी कि रात को रोज़ ये कहवा पी के सोएं, तो इंशाल्लाह ये जो मसाइल हैं ये आपके करीब भी नहीं आएंगे। बच्चों को इन चीज़ों की आदत अगर हम डालें तो वो इतनी हाई एंटीबायोटिक जो आपकी क़ुव्वत मुदाफ़अत ख़त्म कर देती हैं, फिर मजबूरन बंदा वो लेता है जब एंड पे चला जाता है। तो उससे पहले बेहतर है कि ये कहवा बंदा पीता रहे, और सर्दियों में इन मसाइल से आपको गुज़रना ही ना पड़े। एक और मेरा कहवा है, मैंने वो मेरे चैनल पे मौजूद है, गले की खराश, बलगम और सीने में जो रेशा जम जाता है उसके लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव कहवा है। इतना इफ़ेक्टिव कहवा है कि इवन कोरोना में मैंने वो वीडियो दी थी, और ये मेरी रेसिपी नहीं थी, वो डॉक्टर शराफत साहब नेचुरोपैथी के डॉक्टर हैं शायद, मुझे ये एग्जैक्ट नहीं पता। मैंने तो दरअसल उनका नाम ही डॉक्टर शराफत के नाम से ही सुना है, लेकिन वो ज़्यादातर जो उनकी रेमेडीज़ होती हैं वो इन्हीं नेचुरल चीज़ों से ही वो बताते हैं। तो मैंने उनकी वीडियो देख के तो घर में अपने ट्राई किया था वो कहवा, और इस कदर इफ़ेक्टिव के 1 कप से ही ना, यानी आपका सीने में जितना मर्ज़ी है रेशा, बलगम, खांसी जितनी मर्ज़ी होती है ना, तो वो 1 कप से ही आपका जो है ना मसला काफ़ी हद तक बेहतर हो जाता है। मैं उस कहवे का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, और आप मेरी उस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाके आप लोगों की राय देख सकते हैं, क्या कह रहे हैं लोग उसके बारे में। तो मेरे तकरीबन आज तक उसके डेली के तकरीबन 300-400 तक व्यूज़ आ रहे हैं उस वीडियो पे। ज़ाहिर है लोगों को उससे फ़र्क पड़ा है तो वो आगे शेयर करते हैं या रिकमेंड करते हैं दूसरों को भी। ये कहवा भी बहुत ज़बरदस्त है। मुलट्ठी आपको पता है बहुत सारी गले की और सीने की बीमारियों के लिए इस्तेमाल होती है। मुलट्ठी का सिरप भी मिलता है, और इस तरह अगर आप बना के देंगे खालस तो ये बहुत इफ़ेक्टिव है। 1.5 कप हमने पानी डाला है, और ये मीडियम टू लो फ्लेम पे मैं पका रही हूँ। आपको नज़र आ रहा होगा कि कितना टाइम ले रहा है ये कहवा। और 1.5 कप जब 1 कप रह जाएगा तो फिर हमारा कहवा तैयार होगा, ताकि इन सारी जो चीज़ें हमने डाली हैं, अदरक, लौंग और काली मिर्चें, इलायची, सब्ज़ इलायची, इन्हें भी मैंने कूट के डाला था। मुलट्ठी को भी मैंने कूट के डाला है, क्योंकि आपको पता है मुलट्ठी की स्टिक जो है बहुत सख्त है, तो उसे कूट के डालेंगे तो उसका असर अच्छा सा निकलेगा। तो ये इनका अच्छा असर निकले इसलिए हम मीडियम टू लो फ्लेम पे पकाएंगे, और 1.5 कप को जब 1 कप रह जाए इतना हम इसे पकाएंगे, और फिर ये कहवा लेंगे। ये मैंने चीज़ें जो बताई हैं वो 1 कप के हिसाब से बताई हैं। आपने जितना कहवा बनाना है फिर इसी तरह क्वांटिटी को डबल कर सकते हैं। बात हो रही है सर्दियों के मसाइल की, तो एक और चीज़ भी मैं आपसे शेयर कर लूँ। मुझे एलर्जी का बहुत सख्त मसला था। जब भी ठंडी गर्म हवा लगती थी तो मुझे छींकें शुरू हो जाती थी और मुझे फ्लू शुरू हो जाता था। सर में शदीद दर्द रहता था। तो मैं डॉक्टर शराफत साहब को बहुत अरसे से ना उनकी वीडियोस को देख रही थी, और उन्होंने जो रेमेडीज़ वगैरह बताई होती हैं उन्हें कोशिश करती हूँ उन्हें अपनाने की। तो उनकी जो हर वीडियो है ना, वो पहले तो ये बात है कि वो उनकी हर वीडियो मस्जिद में बनती है, और दूसरी बात ये कि वो हर बीमारी का आगाज़ जो है वो लंबे सजदे से बताते हैं। जो भी बीमारी हो वो आपको बताएंगे कि
सबसे पहले जो है आप लंबा सजदा करें। और फिर सजदा करने का तरीका, ख़ास बात ये है कि सजदा करने का तरीका अभी मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो का लिंक दे दूँगी जिसमें वो बता रहे कि सजदा करने का तरीका क्या है। ख़ुद वो प्रैक्टिकल सजदा करके बता रहे हैं और उससे कौन कौन सी बीमारियां आपकी दूर हो सकती हैं, ये सब आप खुद देख लेना। यहाँ पे मैं अगर उनकी वीडियो के बारे में बात करूँगी, मैं उन्हें नहीं जानती वो कौन है, लेकिन मुझे उनसे उनकी हर वीडियो से बहुत फ़ायदा हुआ है। वो जिस बीमारी का इलाज उन्होंने बताया वो बहुत ज़बरदस्त और बहुत मुफीद है। तो मैं चाहती हूँ कि सदका जारिया समझ के मैं आपके साथ भी शेयर करूँ। तो ऐसे ही डॉक्टरों की तरफ भागने से और फिर टेंशनों में पड़ने से बेहतर है कि आप अल्लाह की तरफ रुजू करें। सबसे पहले सजदा उस तरीके से अपना सजदा दुरुस्त करें, सुन्नत नबी के मुताबिक सजदा अदा करें। इंशाल्लाह आपके बहुत सारे मसाइल तो इसी में हल हो जाएंगे। मेरा एलर्जी का मसला सजदे लंबा सजदा करने से ठीक हुआ है और प्रॉपर जो सही तरीका है सजदा करने का, उस तरीके से मेरा एलर्जी का मसला ठीक हुआ है। और वो बता रहे हैं अपनी एक वीडियो में कि कोई हिंदू डॉक्टर था तो वो मेरे पास आया तो मुझे कहता है कि मैं 20 साल से एलर्जी के मसाइल में मुब्तला था। और मैंने आपकी वीडियो देखी तो मैंने कहा बंदा बात तो साइंटिफिकली कर रहा है तो आजमा लेने में कोई हर्ज नहीं है। तो वो कहता है कि मेरा 7 दिनों में शायद ये एलर्जी का मसला जो है वो 20 साल का डॉक्टर होके तो उसका एलर्जी का मसला जो है वो इस सजदे से ठीक हुआ है, हिंदू डॉक्टर होके। बहुत सारे लोग उन्हें फॉलो करते हैं और सजदे से अपनी बीमारियों का इलाज कर रहे हैं। हम तो मुसलमान हैं, अल्लाह ताला ने ये हमारे फ़ायदे के लिए बनाई है चीज़ें, तो आप भी फॉलो करें। अब यहाँ पे पता ही नहीं चला और ये हो गया कहवा हमारा तैयार। अब हम इसे कप में डालते हैं। बहुत सारी बातें जो हैं वो इंशाल्लाह अगर आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके उनकी वीडियो देखेंगे तो आपके बहुत सारे मसाइल हल हो जाएंगे। देखिए 1.5 कप डाला था मैंने और ये पूरा 1 कप रहा है। तो अब हमने उतार लिया है। अब इसमें डालूँगी मैं 1 चम्मच शहद। शहद अवेलेबल ना हो तो आप गुड़ भी डाल सकते हैं, गुड़ ना हो तो शुगर भी डाल सकते हैं। और शुगर के मरीज़ जो हैं वो ना तो गुड़ डालें, ना चीनी डालें और ना ही शहद डालें। वो इसी तरह मिट्टी का कहवा बहुत ज़बरदस्त है, वो आप इसी तरह पी सकते हैं। उम्मीद है आपको आज की वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी, आपके लिए बहुत मुफीद होगी। अगर आपको इससे फ़ायदा पहुँचे तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। दुआ में मुझे याद रखिएगा, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि सबका भला हो। थैंक यू, जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।